ये इंजन हमारा कंप्लीट हो गया, पूरा फुल एंड फाइनल हो गया। देखिए कैसे इंजन इसका बना है, कितना डेंजरस इंजन इसका बना है ना। इसको हम पूरा कंप्लीट कर लिया, बस खाली स्टार्ट मारना है। स्टार्ट कीजिए, दिखा रहे हैं ना इसको कैसे नीचे ऊपर बनाया हुआ है, इसलिए बहुत फ्रेश इंजन बनाया है। और इसका कंप्लीट हो गया इंजन। बाद बाकी हम लगा रहिए, सेकंड नंबर वाला लीजिए, सेकंड नंबर वाली बल्टी भरने के लिए डालिए डालिए बल्टी डालिए, इसको पूछ लीजिएगा बढ़िया से। अच्छा है ना, लगता है फिर दूसरा वाली में पैसे होगा ना, मन दे रही हो इसको स्टार्ट खाली मार देना है। ये हमारे दो आदमी हैं स्टाफ में, एक ये है, एक ये है। ये दो आदमी हमारे स्टाफ हैं और हमारे साथ ही काम किया है, इन्होंने जो मिलकर बनाया है। डालिए ना, मूल डालिए ना, मूल डालिए, बोलिए यहाँ यहाँ यहाँ, हाँ डालिए, खोल दीजिए, डालिए एक बार ढक्कन खोल लीजिए, नहीं नहीं ऐसे डालिए, हाँ ना कुछ हो गया नहीं ना सकेगा, हो गया डालिए, वो चला ना दिखाना, हाँ बात है भाई, ये तो बात है डाला नहीं अभी तो यहाँ पे है, हाँ डालिए ठीक है, डालिए भाग थोड़ा नीचे गिरना, डालिए ठीक है, हाँ पूरा डाल दीजिएगा। अभी वाल डला रहा है इसमें, ऐसे ही तो वाल है। ले जाइए आप, समझिए आप, आपको क्या पता। हाँ नीचे नीचे हाथ नीचे कीजिए अपना, हाँ ये हमारे सीनियर सिटीजन है, अब फोटो लेंगे ये सीनियर सिटीजन है, ट्रांसमिशन के स्पेशलिस्ट आदमी है। व्हाट ट्रांसमिशन स्पेशलिस्ट नाम चलिए बहुत हो गया, बाकी समझ में ना आए तो डायग्राम यहाँ लगा हुआ है, डायग्राम आप देख सकते हैं, यहाँ भी है कैसे ट्रेन फिट होता है, कौन सी कहाँ रहता है, डायग्राम आप देख के कंप्लीट कर सकते हैं। ये हेड का डायग्राम है, यहाँ पे हेड का डायग्राम आप देख सकते हैं, ठीक है। ये आपका गेट का डायग्राम है, देख सकते हैं। ये लीजिए तेल तो गिरा दिए, आस्ते में सस्ते निकाल लीजिए। ये भी एक डायग्राम है, इसका डायग्राम आप देख सकते हैं।